तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। वेलकम टू ब्लॉग 2, मतलब कल के ब्लॉग के बाद एक और ब्लॉग। और कल के ब्लॉग में आप लोगों ने देखा कि मैं जाता हूँ उस पप्पी को लेके आता हूँ। उसका नाम हम लोगों ने रख दिया, उसका नाम मैक है। तो चलो यार, अभी सुबह के बज रहे हैं 7, मतलब 8 बजने वाले, 15 मिनट बाकी है। तो चलो यार, उसको खाना खिलाते हैं। उनको लेट हो गया उठने में, वरना तो हम 6 बजे खिला देते हैं, 6-7 बजे तक। चलो यार, अब उसको फीडिंग कराते देखते हैं मैं उसको क्या खिलाता हूँ। अभी पप्पी है, 33 डेज़ का हो गया आज। देखते हैं, मतलब उसके जो उसने मुझे सेल किया है पप्पी, वही बता रहा है कि क्या मुझे उसको खिलाना चाहिए। तो वही खिलाते हैं हम लोग। ये देखो, सहजी लाइट का आवाज़ देख के जाग गया, मतलब लाइट देख के। और यहाँ पे देखिए, इन्होंने यहाँ पे पॉटी कर रखा है घर में पूरा, मतलब बवाल मचा रखा है। ओए ओए, खाना खाओगे? ओए ओए। तो उसके कान में वो लोग नेल पॉलिश लगाए थे ताकि पहचान में रहे। दोनों कान में नेल पॉलिश लगाए थे। और कल तो एकदम ही मतलब ऐसे लेज़ी पड़ा हुआ था कि उसको इतना ट्रैवल करके आया था। आज तो थोड़ा खेल रहा था, सुबह सुबह ही मस्त ऐसे सोया एकदम। अभी इसे चलो खाना खिला देते हैं। तो यार, कल मैं मतलब गया इसके लिए शॉपिंग करने। तो यार, ये रूल्स का है ना, ये रूल्स का स्टार्टर, इसी को मैंने ख़रीद लिया। ये 1200 ग्राम का है। तो यार, मैंने तो गलती कर दी। उसने मुझे बोला था कि पेडिग्री प्रो लेने के लिए, बट पेडिग्री प्रो तो उधर अवेलेबल नहीं था। मैंने पूछा भैया पेडिग्री प्रो मिल जाएगा? तो उसने बोला नहीं, बट रूल्स अच्छा है। फिर जब मैं घर पे आया तो कॉल करके पूछ रहा हूँ, तो वो कह रहा है रूल्स से पॉटी गंदी महकती है, ज़्यादा मतलब महकता है, और इसका रिजल्ट भी लेट है। तो मैं आप लोग को प्रीफर करूँगा आप लोग भी पेडिग्री प्रो ही यूज़ करें। रूल्स तो मैं जल्दी से मतलब ख़त्म करके फिर मैं भी सोच रहा हूँ पेडिग्री प्रो पे ही स्विच कर दूँ। आगे से जितने पपीज़ आएंगे उनको भी पेडिग्री प्रो ही दूँगा। और उसका रिज़ल्ट भी शायद लेट है, उसने बताया था हमको। तो क्या फ़ायदा भाई, ये तो 600 का है, वो 400 का ही मिल जाता। तो चलो यार, यही खिलाते, क्या करना है। ऐसे देखो, इसको मैंने ये लियो है ना, इसी कटोरी में भिंगा लिया है। ऐसे पहले ये फूल जाएगा पूरा, तो इसमें हम लोग दही मिला के उसको देंगे। तो इसको चलो पहले फूल जाने दो। गाइस, मतलब लिटरली ये ऐसे 5 बजे उठ के 4 बजे उठ के मेरे को परेशान कर रहा था, खेल रहा था खूब। अब मैं उठ गया हूँ, मैं खेलना चाहता हूँ, तो बस सोए जा रहा है। तो एकदम मेरे पैर पर लेट के सो गया। अभी खाना देखेगा तो जाग जाएगा, इसको खाना देख के नींद खुल जाएगी। ओए ओए, चलिए भाई, इसको सोने देते हैं हम लोग। देख सकते हैं इसका बाल साइज बहुत सही है यार। ये देखो, ये नाक के ऊपर भी बाल है। अब बहुत देखो यार, पेट में भी बहुत बाल है, बहुत डार्क कलर है। हाथ तो देख, हाथ का कलर ही देख सकते हो कितना डार्क है। और इसके लिए कल हम लोगों ने ये खरीद के लाया पट्टा, और जिसमें ये लटका हुआ है, काफ़ी क्यूट लग रहा है। ये देखो भाई, वे फुल खेलने के मूड में है ये। यार, मुझे ड्रूल्स का एक प्रॉब्लम समझ में आया भाई, ये फूलने में भी काफ़ी टाइम लगा रहा है। पानी में रखा हूँ कब इससे भाई, फूला ही नहीं। ओए, कटेगा तू? अरे अरे अरे, देखो इनका अपने ही पट्टे से परेशान है। अब सुबह आज उठा ना, तो ये वाला पैर पट्टे के अंदर था और पट्टा इसके मुंह में था, काटने के लिए कि कट जाए पट्टा। कटे का पट्टा तब है ना, इनको बहुत प्रॉब्लम हो रहा है पट्टे से। सोचो निकाल ही दो, बट ये इतने क्यूट लग रहे हैं पट्टे में, क्या ही बोलूँ। देखो इनको, ये या ओए ओए इसी को कहते हैं प्ले बाइट। और इधर तो रहा यार, धीरे धीरे। एक चूतिया से यूट्यूबर को मैंने देखा था, जो चूतिया कह रहा था कि शॉर्ट कोट के जो जर्मन शेफर्ड होते हैं वो हरदम प्ले बाइट करते हैं, वो बहुत दुष्ट होते हैं, उनका लाइन ही ये होता है वो होता है। और जो लॉन्ग कोट के होते हैं वो नहीं बाइट करते हैं भाई। देख ही सकते हो भाई, ऐसी कोई बात नहीं है। सब मतलब पपी से नॉर्मल होते हैं, सब कुछ काटते हैं, कुछ नहीं काटते हैं, कुछ चाटते हैं, कुछ नहीं चाटते हैं। उन चूतिया साहब के हिसाब से लॉन्ग कोट के चाटते हैं सिर्फ,
और शॉर्ट कट के काटते हैं सिर्फ। अरे भाई अजीब ही लोग होते हैं यार, कुछ भी अपलोड कर देते हैं यूट्यूब पे। तो गाइस हम लोगों ने डूल्स में से मतलब पानी निकाल दिया है। डूल्स को फूलने के बाद उसमें मैंने दही मिला दिया है। काफ़ी सारा डूल्स बनाया था मैंने, ताकि ये जो पपी मेरे घर पे अभी सेल के लिए अवेलेबल है इसको भी मिल जाए और हमारे मैक को भी मिल जाए। तो चलो यार खिलाते भी रहते हैं इनको। तो वो उधर खा रही है और ये सर इधर खा रहे हैं। यार उसने बोला था स्टैंड लेने के लिए, इनके एंगुलेशन मेंटेन करने के लिए, बट मैंने अभी लिया नहीं है, जल्दी दे दूँगा। तो ऐसे हाथ से ही खिलाता रहूँ। यार अभी उसने बोला है कि मतलब थोड़ा थोड़ा खाना दो और 4 टाइम दो, तो मैं थोड़ा थोड़ा खाना दूंगा और 4 टाइम दूंगा। अभी ये पहला टाइम हो गया, अब 4 घंटे बाद दूंगा, फिर देखेंगे वैसे ही। रूल्स है और दही है, और उसने बोला दही खिलाने के लिए, ताकि मतलब ना अभी गर्मियाँ पड़ रही हैं, लॉन्ग कोट का पपी है, तो यार इसको ठंडक चाहिए होगा, मतलब ठंडा रहने के लिए इसकी बॉडी को। उसने दही खाने के लिए हमको बताया, दही खिलाने के लिए। तो उसने कहा 1 महीने तक तो दही और रोल्स ही खिलाइए या पेडिग्री जो भी है आपके पास, उसके बाद हम बताते हैं आपको। तो यार देख सकते हो इसका एंगुलेशन काफ़ी ठीक ठाक है। अभी तो ऐसे मान लो हो गया। तो यार इसको खिला पिला के यहाँ पे जाते हैं ताकि पॉटी कर ले। देखो इसको, मेरे पीछे पीछे जा रहा है बस। मैक मैक तो गाइस अभी दोपहर का टाइम हो गया, तो अभी इसको मैं फिर से खाना खिला ही दे रहा हूँ। ये देखो यार, ये लियो अपने पप्पी के साथ खेल रही है। इसका दिन भर का काम यही है। इसको इसीलिए मैं मैक को नीचे नहीं उतार रहा हूँ, मैक को बेड पे रखा हूँ। अगर मैक नीचे गया तो बस उसको भी खिलाने लगेगी ये और उसको चोट लगा देगी, मुझे जहाँ तक लगता है। उसको तो ऐसे ऐसे जैसे जो खेल रहे हैं, वैसे इतना छोटा पपी तो नहीं खेलना चाहिए। मैक ये दोनों दिन भर खेलते हैं यार, दिन भर। देखो बस इनका लियो, ओए लियो, उल्लू। यहाँ पे देखो मैक भैया तो सो रहे हैं मस्त एकदम। इतना मैक मैक भाई देखो डार्क कलर है एकदम, समझ में नहीं आ रहा है इसका। वो देख रहे हो, तब तो समझ में आया। अब देखो हल्का हल्का ब्राइटनेस बढ़ाया तो समझ में आया। हाँ ये देखो, ये अभी को मैक भाई मस्त पप्पी एकदम। भाई इनका दिन भर का ऐसे ही, दिन भर का ऐसे ही, दिन भर ऐसे ही खेलते रहते हैं। और ये बेचारा एक मैक है, ये वहाँ पे जाएगा तो चोट लगा देंगे ये लोग। देखो देखो इसका। ओए उल्लू, नो लिव। अरे अरे ओहो
मैक। क्या हुआ? हाँ, ओ, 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 ओ प्ले बाइट, ओ प्ले बाइट। आजा। अब कहाँ? अरे अरे भाई लियो का तो ऐसा हो गया है। अरे यार कोई मेरे साथ भी खेल लो। ओए